देखिए, मेरे ख्याल में बड़े सालों के बाद इस बार जो बर्फ़बारी हुई है, जो बारिशें हुई हैं, इससे पहले शायद मैंने कभी नहीं देखी हैं। 3-3, 4-4 फुट बर्फ़ें पड़ चुकी हैं। जो हमारे देहाती इलाके हैं, हिली एरिया जहाँ पर बर्फ़ें ज़्यादा पड़ी हैं, वहाँ पर लोगों को बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बिजली पानी है नहीं है और इस ठंड की वजह से कई लोगों की मौत भी हुई है, कई लोगों के मकान गिर गए हैं। आवाम जो है बड़ी परेशानियों से जूझ रही है। तो मैं ये कुदरत का कहर है, जो कुदरत करेगा उसके आगे किसी की पेश नहीं चलती है। लेकिन मेरी एडमिनिस्ट्रेशन से ये अपील है कि जहाँ पर आप इंतज़ाम बिजली का नहीं हो सकता या कोई और फैसिलिटीज़ नहीं हो सकती है, वहाँ कम से कम केरोसिन ऑयल दें लोगों को जलाने के लिए। केरोसिन ऑयल आपने बंद कर दिया है। केरोसिन ऑयल उनको मिलना चाहिए, 5-10 लीटर मिलना चाहिए, तो अपनी गुजर बसर कर सके, लैंपें जला सके, अपनी स्टोव जला सके, लकड़ी जला सके, ताकि अपने गुजर बसर करें वो। बस ज़िला इंतज़ामिया को ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, मैं इतना कहूँगा कि बिजली पानी की जो महरूमियत है वो बहुत इस स्तर पर पहुँच चुकी है। बिजली पानी का जो डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट है वो फेल हो चुका है। मेरी मीडिया के माध्यम से अपील है एडमिनिस्ट्रेशन से, गवर्नर साहब से गुहार है मेरी कि जो इस बार बर्फ़बारी ज़्यादा हुई है, जो परेशानियाँ ज़्यादा बनी हैं, उसको देखें, आवाम की परेशानियों को देखें, उनकी ज़रूरतों को पूरा करें।